जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। और आज मैं अपनी डिस्कवर 100M के एग्जॉस्ट साउंड को KTM के एग्जॉस्ट साउंड में चेंज कर रहा हूँ। उसके लिए सबसे पहले आपको एक कैन चाहिए। मैंने इसके ऊपर ब्लैक टेपिंग कर ली है जिससे ये देखने में थोड़ा अच्छा लगने लगे। फिर आपको एक साइकिल की रिंग का स्कोप चाहिए जिसको मैंने आप देख सकते हैं हैमर से यहाँ पर रेक्टेंगल शेप में इसको कर लिया है, चपटा कर लिया है मैंने इसको। और इसको इस तरीके से फोल्ड कर देना है। मैं आपको दिखाता हूँ कि फोल्ड करने का क्या फ़ायदा रहेगा। इसको हम कैन के ऊपर इस तरीके से फिक्स करेंगे और यहाँ से इसको साइलेंसर पर इस तरह से फिक्स कर देंगे। तो जो ये फोल्ड रहेगा उससे जो हमारे कैन का होल है वो सीधा साइलेंसर के होल के सामने आ जाएगा, जिससे साउंड एकदम बहुत ही बढ़िया आने वाला है। और आप एक बात का ध्यान रखें, जो ये स्कोप है उसको आपको होल के ऊपर वाले हिस्से पर, आप देख सकते हैं मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, होल के जो ऊपर है वहाँ पर आपको बिल्कुल सीधा रखना है। आप देख सकते हैं वीडियो में। हाँ, और उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं कैसे साइलेंसर के होल को कैन के होल के बिल्कुल सामने ला रहा हूँ। और आपको इतना डिस्टेंस देना है जितना मैंने यहाँ पर दिया हुआ है। और मैं आपको एक बार फिक्स कर देता हूँ, तो आपको एक बार अच्छे से इसका दिखा देता हूँ कैसा क्या करना है। तो दोस्तों मैंने इसको फिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं मैंने कितनी दूरी दी हुई है और कैसे इसका बिल्कुल होल सामने लाया है। और मैंने साइलेंसर पे भी इसको टेपिंग की हुई है अच्छे से। टेपिंग थोड़ी अच्छी तरीके से करें जिससे बिल्कुल हिले ना और गिरने का तो कोई चांस ही ना हो। ऐसी टेपिंग करें आप भी। दोस्तों अगर आपको ये किल स्विच इंस्टॉल करना देखना है तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं या फिर ऊपर दिए गए कार्ड पर क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।